स्लीप एपनिया एक गंभीर बीमारी है जिसमें कि हमें रात में खर्राटे आना और दिन में अत्यधिक नींद आना, साथ में मेमोरी डिस्टर्बेंस, कंसंट्रेशन डिस्टर्बेंस, हार्ट अटैक्स भी आ सकते हैं। In patients with heart failure, there is more than 50% chances that these patients also have sleep apnea. And in sleep apnea, there is a good chance that a prolonged sleep apnea itself can worsen or bring out a pre-existing heart failure. तो स्लीप एपनिया क्या है? ये दरअसल एक बीमारी है जिसमें कि सोते हुए लोगों का सांस रुक जाता है। अक्सर हम देखते हैं कि लोगों का ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं होता, शुगर कंट्रोल नहीं होती, हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा होते हैं। स्नोरिंग इतनी सिवियर हो जाए, इतनी ज़्यादा हो जाए कि उससे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो जाए। बड़े मेजर साइड इफेक्ट देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे हार्ट फेलियर हो जाना। The sleep apnea is it's linked to high blood pressure, to atrial fibrillation, to stroke, to heart attacks. So you have obstructive sleep apnea and have it taken care of immediately so that your risk of having high blood pressure or atrial fibrillation or sudden cardiac death. Did you know snoring is not as funny as it seems? It can even lead to silent heart attacks. Snoring and sleep apnea, if left untreated, can lead to significant health consequences, in particular cardiovascular risks, with increased risk of having a heart attack. अगर कराटे या स्लीप एपनिया का इलाज नहीं किया जाता है तो ऑक्सीजन सप्लाई को कम कर देते हैं और ब्लड सर्कुलेशन टाइम बढ़ा देते हैं। इससे कार्डियक मसल्स यानी हार्ट की मसल्स और हार्ट और ब्रेन की नस कमजोर हो जाता है। सो हार्ट अटैक या हार्ट फेल्यूर या स्ट्रोक हो सकता है।